नमस्कार दोस्तों, आयुष हेल्थ क्रिएशन में आप सभी का स्वागत है। हम हमारे YouTube चैनल द्वारा आपको होने वाली हर बीमारियों का इलाज और आपकी हर बीमारी जल्द से जल्द तुरंत कैसे ठीक होगी उसके घरेलू नुस्खे सिर्फ 2 या 3 मिनट में आपको बताएंगे। आपको और सारी बीमारियों से छुटकारा पाने के नुस्खे जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे अगले वीडियो देख पाए, और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। तो चलो आज हम सर्दी, खांसी और बुखार को तुरंत ठीक करने का घरेलू उपाय देखते हैं। दोस्तों, हमारे घर में हमेशा हम दालचीनी, सूंठ और आदि मसालों का खाने में उपयोग करते हैं। अगर आपको सर्दी, खांसी और बुखार हो तो इस नुस्खे का उपयोग करें। सबसे पहले 1 चम्मच सूंठ पाउडर लें, यानी कि जिंजर पाउडर। 1 चम्मच दालचीनी पाउडर लें, यानी कि सिनेमन पाउडर। अब एक बर्तन में 3 कप पानी लें और उसमें 1 चम्मच सूंठ पाउडर और 1 चम्मच दालचीनी पाउडर मिक्स करें और उस 3 कप पानी को उबालकर 1 कप करें और उस मिश्रण को 1 चम्मच सुबह लें और 1 चम्मच शाम को लें। और देखिए, आप तुरंत ही सर्दी, खांसी और बुखार से छुटकारा पाओगे। आप इसे ज़रूर अपने घर में कीजिए, आपको किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये था आज का वीडियो। हमारे और नए नए घरेलू नुस्खे जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।